पिंकू मजाक मजाक में डायनासोर की बड़ी मूर्ति के अंदर घुस गया। जैसे ही वह आगे बढ़ा उसका पैर फिसल गया और सीधा उल्टा होकर डायनासोर के पैर वाले हिस्से में फंस गया। पिंकू ने बाहर निकलने की बहुत कोशिश की लेकिन वह उल्टा अटका हुआ था। उल्टा होने के कारण वह निकल नहीं पा रहा था। आगे पिंकू के साथ क्या हुआ होगा मैं बताऊंगा, पर उसे जानने से पहले अगर आपके सामने इंडिया का झंडा और पाकिस्तान का झंडा हो तो आप कौन सा झंडा उठाएंगे? इंडिया का झंडा उठाने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो इंडिया का झंडा उठाना चाहता है, और पाकिस्तान का झंडा उठाने वाले कमेंट करो। एनीवेज आगे पिंकू का दम धीरे धीरे घुटने लगा। 2 दिन बाद लोगों को वहाँ से तेज बदबू आने लगी। जब उन्होंने मूर्ति में मौजूद एक छोटी दरार से अंदर झांक कर देखा तो उन्हें पिंकू की लाश दिखाई दी। रेस्क्यू टीम आई लेकिन वह इतनी बुरी तरह फंसा हुआ था कि उसे निकालने के लिए मूर्ति का पैर काटना पड़ा। वेल आज तक कोई जान नहीं पाया कि पिंकू वहाँ गया ही क्यों था।